मैं अपनी स्वीटी के साथ का एक लैब्राडोर लेने जाता हूँ, लेकिन वहाँ पे मेरे साथ ऐसा स्कैम हो जाएगा मुझे तो पता भी नहीं था। बट 2-3 दिन पहले मुझे पवन भाई के द्वारा एक काम प्राप्त हुआ था जिसमें मुझे 2 लैब्राडोर के पपी लाने थे अमरोहा से। खुशी तो मुझे ही बहुत हो रही थी क्योंकि स्वीटी के साथ के 2 नए मेंबर्स आने वाले थे। तो सुबह सुबह रेडी होने के बाद और अपने बिल्लो भाई को थोड़ा सा प्यार करने के बाद स्वीटी से मिलने के बाद अब मैं निकल जाता हूँ अमरोहा के लिए। थोड़ी देर के बाद अमरोहा की इन गलियों को चीरते हुए हम उस लोकेशन पे पहुंच जाते हैं जहाँ पे हमें वो दोनों पपीज मिलने वाले थे। फिर वेट करने के बाद अब वो लैब्राडोर का पपी हमारे सामने लाती है। भाई इस पपी को देखने के बाद मैं तो पूरा शौक में था क्योंकि ये लैब्राडोर का तो बिल्कुल नहीं था। भाई अंधा थोड़ी हूँ जो लैब्राडोर के नाम पे कुछ भी पकड़वा दोगे और मैं ले जाऊंगा। पपीज को यहीं छोड़ने के बाद अब मैं पहुंच जाता हूँ पवन भाई के पास। इनसे थोड़ी बहुत बातचीत करने के बाद अब मैं चला जाता हूँ अपने घर के लिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट मिनी व्लॉग में।